ये है किंगफिशर चिड़िया, जो अपने उड़ने की रफ्तार के लिए जानी जाती है, लेकिन इसकी चोंच बड़ी होने के कारण ये अक्सर पेड़ों में जाकर फंस जाती है। दरअसल ये अपने शिकार को पकड़ने के लिए अपनी पूरी रफ्तार से उड़ती है। किंगफिशर की रफ्तार इतनी तेज होती है कि इसे सामने आने वाली चीज दिखाई नहीं देती है, और इसी वजह से इसकी चोंच सामने आने वाली चीज में फंस जाती है। किंगफिशर पक्षी अपनी चोंच को पेड़ों से निकालने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन नुकीली होने के कारण उसकी चोंच बहुत अंदर तक फंस जाती है और वह पेड़ में फंसी रह जाती है।